नमस्कार दोस्तों, इट्स अबाउट एवरीथिंग में आपका स्वागत है। और हम आ गए पार्ट 4 ऑफ हाउ टू डू ए फुल सर्विस ऑफ ए माइक्रोवेव ओवन वीडियो सीरीज़ के। और इस पार्ट में मैं जो बाकी चीज़ें बाकी रह गई है वो सभी मैं इस माइक्रोवेव में लगा दूंगा, जैसे कि मैग्नेट्रॉन और जो सेफ्टी स्विचेस है वो और वायरिंग वगैरह वो सब मैं लगाने वाला हूँ। तो देखते रहिए। जो स्क्रू है वो खो ना जाए, इसलिए मैंने उन स्क्रू को उसी जगह पर मैंने लगा के रखा था। तो अभी मैं मैग्नेट्रॉन को लगाने वाला जो 2 स्क्रू है वो खोल लिया है और अब मैं मैग्नेट्रॉन को यहाँ पे लगाऊंगा। लेकिन इसे लगाने के पहले मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ कि मैग्नेट्रॉन जब ख़राब होता है तो आप कैसे पता लग सकते हैं कि मैग्नेट्रॉन ख़राब हो गया है। उसके लिए आपको चाहिए एक कॉन्टिन्यूटी टेस्टर, जैसे कि ये है। कोई मल्टीमीटर में आपको कॉन्टिन्यूटी टेस्टर मिल जाएगा जो कि 0 ओम्स होने पर एक बीप करता है, जैसे कि आप यहाँ पे सुन सकते हैं बीप कर रहा है। तो उसे लेकर आप जो मेन 2 टर्मिनल हैं वहाँ पर लगाइए। तो अगर माइक्रोवेव अच्छा है, क्योंकि अंदर एक फिलामेंट जैसा एक चीज़ होता है, तो आप जब दोनों टर्मिनल पर लगाएंगे तो ये शॉर्ट दिखाएगा 0 ओम्स पर और ये बीप करेगा। तो इसका मतलब है कि फिलामेंट जो है वो दोनों टर्मिनल के बीचों पे लगा हुआ है और दोनों टर्मिनल के बीच में लगा हुआ है और ये अभी तक गिरा नहीं है। अगर फिलामेंट गिर जाता है तो जो सराउंडिंग का जो मेटल है उससे अगर फिलामेंट कांटेक्ट होता है तो आप जो मैग्नेट्रॉन का जो मेटल बॉडी है उस बॉडी के साथ जब आप टेस्ट करेंगे टर्मिनल का तो आपको शॉर्ट दिखाएगा। लेकिन अच्छे वाले मैग्नेट्रॉन में आप बॉडी के साथ जब टर्मिनल का टेस्ट करेंगे, कॉन्टिन्यूटी टेस्ट करेंगे, तो वो शॉर्ट नहीं दिखाएगा। लेकिन दोनों टर्मिनल के बीच में अगर टेस्ट करेंगे तो वो शॉर्ट दिखाएगा, क्योंकि हाई वोल्टेज है इसलिए मल्टीमीटर पर ये डायरेक्ट शॉर्ट ही दिखाता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि मेटल बॉडी पर तो ये बीप कर रहा है, लेकिन जब मैं टर्मिनल पर लगाता हूँ तो बीप नहीं कर रहा है। इसका मतलब है कि फिलामेंट दोनों टर्मिनल के बीच पर ही है और ये बॉडी के साथ टच नहीं है। तो यहाँ पर मल्टीमीटर का स्क्रीन आपको दिखाई नहीं दिया, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन आपको बीप ज़रूर सुनाई दिया होगा। तो इस तरीके से आप मैग्नेट्रॉन को टेस्ट कर सकते हैं। अब मैं इसे लगाने वाला, आप देख सकते हैं कि इसके अंदर 2 बड़े बड़े मैग्नेट होते हैं और ये बहुत ही पावरफुल मैग्नेट है और इनकी वजह से जो मैग्नेट है वो मेटल बॉडी को अट्रैक्ट कर रहा है, इसलिए लगाने में थोड़ा बहुत अलाइनमेंट में प्रॉब्लम होता है। लेकिन कोई बात नहीं है, आप धीरे धीरे लगा सकेंगे। तो बाकी जो स्क्रू है उन स्क्रू को मैं लगा दूंगा। एक मैंने पहले ही लगा लिया था, क्योंकि मैं एक हाथ से काम कर रहा हूँ तो ऑफ कैमरा मैंने लगा लिया और दूसरा वाला ऑन कैमरा मैंने लगा दिया। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैग्नेट्रॉन को लगाया जाता है और उसे टेस्ट भी किया जाता है। हाई वोल्टेज कनेक्टर को भी मैं उसकी जगह पर लगा दिया। ये थोड़ा सख्त कनेक्टर है, फिर भी थोड़ा जोर लगा के लगाना पड़ा। उसके बाद मैंने जिस सीरीज़ पर जिस तरीके से मैंने खोला था उसी तरीके से पीछे की तरफ चलते हुए मैं वैसे ही सारे कंपोनेंट्स लगाते हुए जा रहा हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं ये वो इलेक्ट्रिक सर्ज कंट्रोल बोर्ड जो है वो लगा रहा हूँ। इसे लगाने के लिए कोई भी स्क्रू की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ 2 या 3 क्लिप से लग जाते हैं। जो उस प्लास्टिक में 2 या 3 क्लिप बने हुए हैं और इसका जो ग्राउंड का वायर है
वो अभी लगा रहा हूँ। यहाँ पे 2 ग्राउंड के वायर लगते हैं, एक तो इस सर्किट बोर्ड से लगता है और दूसरा मेन पावर जो लाइन है उससे लगता है। और इस तरफ अभी जो एयर डक्ट है, जो हवा फैन से आकर मैग्नेट्रॉन को ठंडा करता है और फिर उससे होते हुए इस एयर डक्ट से होते हुए मेन चैम्बर जहाँ पर खाना गर्म होता है वहाँ पर चला जाता है। ये सिर्फ एक स्क्रू से ही लगता है। इसे लगाने के लिए शायद दोनों हाथों की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये मैंने लगा दिया और स्क्रू भी टाइट कर दिया। ये प्लास्टिक का है इसलिए स्क्रू को ज़्यादा टाइट नहीं करूँगा। तो ये है वो थर्मल कट ऑफ स्विच। 60 डिग्री सेल्सियस के तापमान अगर पहुंच जाता है मेटल का बॉडी या फिर मैग्नेट्रॉन, तो ये मेन पावर सप्लाई को कट कर देता है। ये बहुत ही आसानी से बिट जाता है। यहाँ पर इसे बिटाने के लिए स्क्रू या फिर कोई भी चीज़, ग्लू ऐसा कुछ ज़रूरत नहीं पड़ता। ये बस 2 क्लिप है, उस क्लिप के अंदर बैठ जाता है। तो ये मैंने लगा दिया। और उसके बाद जो सेफ्टी स्विचेस होते हैं, 3 सेफ्टी स्विच जो दरवाज़े के साथ कनेक्टेड होते हैं, दरवाजे बंद करने पर ऑन या ऑफ होते हैं, वो उसका जो पैनल है वो मैंने अभी लगा दिया। और 2 स्क्रू जो है वो भी अभी लगा दूँगा। इसमें 2 हुक जैसे कुछ बने हुए हैं जिसके कारण वो टिका हुआ रहता है। फिर उसके बाद 2 स्क्रू से लॉक हो जाता है अपने प्लेस पर। तो स्क्रू को मैंने टाइट कर दिया। अब मैं बल्ब को लगा रहा हूँ उसकी जगह पर। ये बहुत ही आसानी से फिट हो जाता है। तो आप देख सकते हैं जो भी कंपोनेंट्स है, लगभग सभी कंपोनेंट्स को मैंने लगा दिया है। अब सिर्फ वायरिंग बाकी है, जो मेन वायरिंग हार्नेस है वही लगाना बाकी है। तो आप अगर पार्ट 1 वीडियो को देखे होंगे तो आप देख ही सके कि ये पहले कितना गंदा था, ऑयली था और अब बहुत ही साफ़ लग रहा है। ट्रांसफार्मर जो है वो दरअसल उसके ऊपर वार्निश लगा हुआ था, इसलिए इसका रंग ही ऐसा है। तो वॉश करके कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो आप देख ही सकते हैं कि ये बहुत ही साफ़ लग रहा है। तो मैं वायरिंग हार्नेस को बिठा रहा हूँ। तो पहले मैंने बल्ब का जो कनेक्शन है वो मैंने लगा दिया। मैंने पहले बल्ब का कनेक्शन इसलिए लगाया ताकि जो वायरिंग का हार्नेस है वो सीधा टिका रहे, गिर ना जाए, क्योंकि मैं एक हाथ से कर रहा हूँ। और फिर उसके बाद मैंने सेंसर पर, जो थर्मल सेंसर पर जो तार लगते हैं वो मैंने लगा दिया।
तो अब मैं जो सेफ्टी स्विचेस हैं उन पर जो जैक्स है वो लगा दूंगा। तो ये पहले वाला मैंने लगा दिया। पहला और दूसरा जैक जो है वो आसानी से लग जाता है, लेकिन जो सबसे नीचे वाला जैक है उसे लगाने में थोड़ी सी मुश्किल आती है, क्योंकि वो एक ऐसे पोजीशन पर है कि उसे ज़ोर से धक्का भी नहीं दिया जा सकता। तो उसे धीरे धीरे धक्का देते हुए सपोर्ट के साथ उसे लगाना पड़ा। तो ये है फाइनल जैक, बहुत ही टिपिकल जगह पर है। तो एक हाथ से लगाते हुए दूसरे हाथ से कैमरे को पकड़े हुए आशा करता हूँ कि ये सही तरीके से लगा होगा। अगला जो वीडियो का पार्ट आएगा, जो पार्ट 5 शायद होगा, तो उस पर वही फाइनल पार्ट होगा और उस पर भी मैं माइक्रोवेव को चला कर दिखाऊंगा कि चलता भी है या नहीं। जो पहले जो फॉल्ट था उसके कंट्रोल सर्किट पर, वो एक माइनर सा फॉल्ट था, मैंने देखा नहीं था, कुछ सोल्डर का फॉल्ट था, तो वो सोल्डर मैंने कर दिया है। तो अब तो लगाने के बाद ही पता चलेगा कि यह काम करता है कि नहीं। तो ये वीडियो यही तक था और आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अगर नहीं लगा है तो डिसलाइक कर दीजिए, कोई बात नहीं, और कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो धन्यवाद देखने के लिए, मिलते हैं अगले वीडियो पर।